3, जब हम सोते हैं तो हमारी बॉडी में हवा के अंदर जाने का रास्ता भी आराम कर रहा होता है और उस वक्त हमारे गले के आसपास का भाग भी आराम कर रहा होता है, जिससे वो थोड़ा सिकुड़ जाता है। तो इससे ये फैक्ट हमें पता चलता है कि जब हम सोते हैं तो थोड़ी कम हवा हमारी बॉडी में जाती है, बट जब ये हवा जाने का रास्ता कुछ ज्यादा ही सिकुड़ जाता है तब होती है स्नोरिंग, यानी कि खर्राटे। अगर आप यंग है तो इसके चांसेस कम है और खर्राटे तब शुरू होते हैं जब हमारे शरीर से उस हवा जाने वाले रास्ते को हद से ज्यादा सिकोड़ देता है। पॉइंट नंबर 2,